एडल्ट्स में खांसी की एक बहुत अहम वजह गर्ड यानी मैदे में तेजाबियत की वजह से खुराक का पीछे की तरफ आना है। इस बात को पहले भी मैं बहुत डिटेल से डिस्कस कर चुकी हूँ कि जब वो खुराक की नाली से पीछे की तरफ आती है खुराक, तो उसकी वजह से मुसलसल खांसी शुरू हो जाती है और अक्सर लोग जो हैं इस खांसी के एग्रेसिव होने की वजह से, मुसलसल होने की वजह से अस्थमा का भी शिकार हो जाते हैं। इस खांसी के होने की कुछ और वजूहात भी हो सकती हैं, जिसमें सिगरेट या निस्वार का मुसलसल इस्तेमाल या छालिया का मुसलसल इस्तेमाल भी शामिल है। इसके अलावा कुछ अद्वियात ऐसी होती हैं जिनके मुसलसल इस्तेमाल से खांसी रह सकती है। लेकिन इस खांसी को कंट्रोल करने के लिए कोशिश करें कि आप जब भी आपको खांसी हो, आप तेज़ाबियत को कंट्रोल करें। एंट एसिड्स लें, मार्केट में ईज़िली अवेलेबल हैं। और उसके अलावा रात को सोने से 4 से 5 घंटे पहले खाना खा लें, ताकि रात के वक्त आपको तेज़ाबियत की शिकायत ना हो। अगर आप रात को फ़ौरन खाना खाते ही लेट जाएंगे, तो मैदे में तेज़ाबियत की वजह से भी आपको खांसी आती है और आप पूरी रात खांस-खांस के गुजारते हैं और इसका आपके जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा पे असर पड़ता है, आपके दिल पे असरअंदाज होती है। इसके अलावा ये आपके मसाने पर असरअंदाज होती है। इसके अलावा ये आपके लंग्स पे असरअंदाज होती है। आपकी पर्सनल हाइजीन जो है वो ऑकवर्ड हो जाती है। इन मोर देन वन वेज ये आपकी बॉडी को डैमेज करना शुरू कर देती है। एक और बहुत ज़रूरी बात ये है कि जैसे अब खिज़ां की आमद है, तो बहुत सारे लोगों को एलर्जिक कफ भी शुरू हो जाती है। एलर्जिक एस्थमा से बेसिकली जो कफ होती है उसको मैं एलर्जिक कफ के आपको बताऊंगी कि ऐसे लोग जिनको एलर्जिक एस्थमा होता है, वो उन्हें मुसलसल खांसी रहती है। जैसे ही खिज़ां शुरू होगा, इनको मुसलसल खांसी शुरू हो जाएगी, थोड़ी खांसी रहती है, फिर ये खांसी मौसमी सरमा में बढ़ जाती है। आहिस्ता-आहिस्ता ये खांसी इतनी बढ़ जाती है कि दिन-रात हर टाइम पे होती रहती है और आपकी एवरीडे लाइफ मुतासिर होना शुरू हो जाती है। ये एलर्जिक कफ है। सो जब आपको एलर्जिक कफ हो, तो कोशिश करें कि इसके लिए आपने मुस्निद मालिक से मशवरा करके एंटी एलर्जीज़ लेनी है। अच्छा, एक तो आपको मैंने शुरू में बताया कि एंट एसिड्स जो हैं वो काफ़ी हद तक आपकी उसको कफ को कंट्रोल करते हैं। सेकेंडली, जब आपको एलर्जिक अस्थमा हो जिसमें मुसलसल खांसी होती है, उसमें आपको एंटी एलर्जीज़ बहुत मददगार साबित होंगी। एक और बहुत ज़रूरी बात यह है कि जब भी किसी को कफ होती है मुसलसल, तो वो एंटासिड्स के इस्तेमाल से आहिस्ता-आहिस्ता सप्रेस हो जाती है। अगर आप उसको कफ सप्रेसेंट भी देंगे, तो भी साथ में एंटासिड लेना ना भूलें। अगर आपके घर में एंटासिड नहीं है, तो आप ठंडा दूध वक्फे-वक्फे से पी सकते हैं, वो भी एंटासिड का ही काम करता है। जब आपको मुसलसल इस तरह की खांसी रहे, तो आमतौर पे लोग क्या करते हैं, लोग ओवर द काउंटर जो है वो कफ सिरप्स पिक करते हैं और पी लेते हैं, और या फिर कफ टैबलेट्स, कफ सप्रेसेंट टैबलेट्स लेते हैं और उनका इस्तेमाल करते हैं। फार्मेसी पे गए, उनको बताया जी कि मुझे खांसी है, और बगैर किसी प्रिस्क्रिप्शन के खांसी की दवा लेके आ गए। अब मसला ये है कि आप उस वक्त खांसी को तो स्नब कर रहे हैं, लेकिन जो खांसी की वजह है उसको सप्रेस नहीं कर रहे, और वजह इसकी एक से ज़्यादा हो सकती हैं। ओल्ड एज में ये कोई एक्यूट इन्फेक्शन भी हो सकता है, कोई क्रॉनिक इन्फेक्शन भी हो सकता है। सो नीड ऑफ द आवर ये होती है कि आपने उस वक्त कफ की कॉज को आइडेंटिफाई करके उसके मुताबिक उस इन्फेक्शन को या उस वजह को ठीक करना होता है। अच्छा, इसके लिए ऑब्वियसली आपको एक कंसल्टेंट की ज़रूरत पड़ेगी, और मैं अपनी वीडियोज़ में बार-बार बताती रहती हूँ कि गूगल करके और सेल्फ मेडिकेशन की तरफ ना जाएँ। अगर आप हम बात करें कि आम खांसी के लिए घरेलू टोटके कौन से हैं, तो इसमें सबसे पहले तो कोशिश करें कि घर में भाप आप ले सकते हैं। उस भाप के अंदर आप विक्स डाल सकते हैं, और इसके अलावा आप उसी भाप में टिंचर डाल सकते हैं। ये 2 चीज़ें, इनमें से कोई एक भी आप भाप में डालें और इसकी भाप ले लें, उससे काफ़ी हद तक आपकी जो खांसी है वो कंट्रोल हो जाती है। दूसरा, एक और बहुत कॉमन सा जो है घरेलू टोटका है, हर घर में मलट्ठी पड़ी हुई होती है। तो अगर आपको कफ है, तो मलट्ठी चूसने से काफ़ी हद तक आपकी जो कफ है वो इम्प्रूव हो जाती है। तीसरा, ऐसे लोग जिनको एलर्जिक कफ है या अस्थमैटिक कफ है, वो न्यूबलाइज होने से भी काफ़ी हद तक उनकी कफ सेटल हो जाती है। सो ये मल्टीपल वेज है। अगेन ये कॉज पे डिपेंड करता है कि आपकी खांसी किस वजह से हो रही है। अच्छा, अगेन अगर आपको मैदे में तेजाबियत की वजह से खांसी है, तो आपको एंटासिड लेने से भी खांसी रिलीव हो जाएगी। अगेन जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया कि उसकी वजह क्या है, उसको पहले डिग आउट करें और उस वजह के मुताबिक उसकी ट्रीटमेंट दी जाती है। एक और बहुत ज़रूरी बात, अब जैसे खिज़ां की आमद है, तो इस मौसम के साथ ही शुरू में ही चेस्ट इन्फेक्शन शुरू हो जाते हैं, कफ शुरू हो जाती है, फिर आगे सर्दियाँ आ जाती हैं, वही चेस्ट इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। तो करना ये है कि सर्दियों के शुरू में ही फ्लू वैक्सीन लगवा लें। और ये फ्लू वैक्सीन ईज़िली अवेलेबल है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है।
और आप ये इसको अपने डॉक्टर से मशवरे के बाद लगवा लें। उस फ्लू वैक्सीन का फ़ायदा ये होता है कि आपकी सर्दियाँ बहुत आराम से गुजर जाती हैं। स्पेशली ऐसे लोग जो बुज़ुर्ग हज़रात हैं, ऐसे बच्चे जो बहुत छोटे हैं, नौमौलूद हैं, जिनको सर्दियों में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन होने का रिस्क है, हाई रिस्क पे हैं, और ऐसे लोग जो अस्थमा जिनको बहुत ट्रिगर होता है सर्दियों में, ये 3 तरह के लोग अगर ये फ्लू वैक्सीन ले लें तो बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, उनकी डिज़ीज़ पे बहुत कंट्रोल्ड रहता है। इनफैक्ट कुछ लोगों को तो बिल्कुल ही नहीं होता। तो ये कुछ बातें हैं जिनको आप फ़ॉलो करके काफ़ी हद तक अपनी खांसी को सेटल कर सकते हैं।